हेलो एवरीवन, ये टाटा की इंट्रा V50 गाड़ी है और इसमें सेकंड गियर में नॉइज़ की प्रॉब्लम थी। सेकंड गियर आवाज़ कर रहा है डालते हुए। अभी ये इसको हम डिसमेंटल कर रहे हैं। ये गियर ऑयल निकल रहा है। गियर ऑयल भी इसमें काफ़ी दिक्कत है। देखिए पानी मिक्स है इसमें, जिसकी वजह से इसमें नॉइज़ बन गई है सेकंड गियर में। थोड़ी देर में हम इसे डिसमेंटल करेंगे, उसके बाद अपना खोलेंगे।
वीडियो में अपना दिखाते हैं, पार्ट आता है तो